नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक कफ सिरप के बारे में बताऊंगा जो कि खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर अमित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। खांसी कभी ना कभी सभी को होती है, हमें या हमारी फैमिली में किसी को भी हो सकती है और ये किसी भी एज में हो सकती है। बच्चों को भी हो सकती है, बड़ों को भी हो सकती है और बुज़ुर्गों को भी हो सकती है। और ये मेनली बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, और या फिर हमारे इन्वायरमेंट की वजह से, जैसे उसमें डस्ट हो गई या फिर हमें किसी चीज़ से एलर्जी है, फूड एलर्जी हो गई या किसी ऐसी चीज़ से जिससे हमें एलर्जी हो, जैसे पोलन एलर्जी, फूड एलर्जी या वेदर की वजह से भी हो सकता है। हमें ये कुछ एलर्जी के कारण भी हो सकती है हमें खांसी, या फिर हम खाने में कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन की वजह से, मतलब कोई जीवाणु कीटाणु जो हमारे शरीर के अंदर चल जाते हैं उनकी वजह से भी ये हमें खांसी हो सकती है। और ये दो प्रकार की होती है, वेट कफ और ड्राई कफ, मीन्स सूखी खांसी और गीली खांसी होती है। और इसके लिए आज मैं आपको एक कफ सिरप बताने जा रहा हूँ, वो किसी भी प्रकार की खांसी में बहुत अच्छा काम करता है और उसका नाम है अल्फ़ा कफ सिरप, जो कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं। ये बहुत अच्छा है, किसी भी प्रकार की खांसी में इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो ये आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये बहुत अच्छा है। इसको WSI मीन्स विलियम शोबे कंपनी बनाती है। इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं किसी भी प्रकार की खांसी में। और ये 100 ml की फाइल है मेरे पास आती है, और इसका जो MRP है वो 90 रुपीज़ है, बहुत अच्छा। और इसके अंदर जो कंपोजिशन है वो भी बहुत अच्छा है। तो मैं इसके कंपोजिशन के बारे में आपको कुछ बताता हूँ। इसकी मेडिसिन की इसमें कौन कौन सी मेडिसिन डली हुई हैं। तो दोस्तों इसमें पहली होम्योपैथिक मेडिसिन डली हुई है एडुमेक्स, जो कि सूखी खांसी में बहुत अच्छा काम करती है। अगर लगातार सूखी खांसी आती है तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। और ये जो इसकी जो समस्या है वो रात के समय या फिर फैन के नीचे या फिर ठंड की वजह से ज़्यादा बढ़ जाए तो उसमें ये बहुत अच्छा काम करती है। और उसके बाद दूसरी मेडिसिन है जस्टिसिया मेडिसिन बहुत अच्छी है। ये खांसी जब हम खांसते हैं तो हमारी पूरी छाती में फील होती है, मतलब पूरी छाती हिलती है जैसे महसूस होती है, या फिर हमारा गले में खराश जैसी होती है, या फिर हमारी आवाज़ नली में हमारी जो हम आवाज़ श्वसन तंत्र है, हमारे गले में दर्द रहता है, हमारी आवाज़ नली में भी दर्द रहता है। तो या फिर हमें कभी कभी खांसी के साथ साथ छींकें भी आती है, तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है जस्टिसिया। उसके बाद आती है एपिकोक, ये बहुत अच्छी है वेट कफ के लिए, मतलब गीली खांसी के लिए इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है। और जब भी हम खांसते हैं तो हमारे गले से एक आवाज़ आती है साई साई की, तो उसमें इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। और इसमें उल्टी का मन भी करता है कभी कभी खांसी करते टाइम, तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। उसके बाद आती है स्पोंजिया, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है खांसी में। ऐसी खांसी जिसमें हैवी आवाज़ आती है, जैसे कोई डॉग हो गया, जब वो भौंकता है तो उसमें काफ़ी आवाज़ आती है हैवी गले से, तो वैसी आवाज़ आती है इसके गले से, या फिर सीटी जैसी आवाज़ आती है खांसते टाइम। या फिर कुछ भी हम खाते हैं या पीते हैं तो सडन एकदम हमें खांसी होती है, उसमें इसके बहुत अच्छे रिजल्ट होते हैं। उसका स्टिकटा, ये बहुत अच्छी मेडिसिन। अगर हमें ऐसा फील हो कि हमारे गले में कुछ चिपका हुआ है, खांसी करते टाइम हमारे गले में कुछ चिपका हुआ बलगम जैसा फील होता है, तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। उसके बाद एंटीमटा, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है सूखी खांसी के लिए। अगर हमारी खांसते टाइम हमारे छाती में या हमारे गले में घर की आवाज़ आए, सांस लेते टाइम घर की आवाज़ आए, तो उसमें इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। उसके बाद है कोकस, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो बलगम होता है वो काफ़ी थिक टाइप पाया जाता है और वो लंबा रेसेदार पाया जाता है, निकलता है, तो उसमें इसके बहुत अच्छे काम करती है। उसके बाद आती है ड्रोसेरा, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर जो बलगम बहुत ज़्यादा निकलता है और उसमें उसका पीला कलर होता है, मतलब जैसे पस टाइप या मवा टाइप जैसा रंग होता है, पीले कलर का, उसमें कई बार ब्लड जैसा भी, लाल कलर का भी आ जाता है, कभी ब्लड जैसा भी आ जाता है म्यूकस के साथ, और सांस लेने में काफ़ी दर्द होता है हमें। उसके बाद आती है बेल्सेम, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है सूखी खांसी के लिए। उसके बाद आती है स्नेका, ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर हमारा गला बिल्कुल सूखा और हम खांसी टाइम दर्द होती है तो उसमें इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है। तो सब मेडिसिन इसके अंदर डली हुई इस कंपटीशन के अंदर, तो बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और एक नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया उसको भी दबाना ना भूलें, और साथ में एक बेल आइकन दिया है उसको भी दबा दें। उससे ये होगा मैं जो भी आगे होम्योपैथी से रिलेटेड या हेल्थ से रिलेटेड जो भी वीडियो लेके आऊँगा वो आपको सबसे पहले मिलेंगे। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।